नानू और हम लोग सब घूमने जा रहे हैं। थोड़ा सा सिस्टर ने बोला चलो मम्मा आज थोड़ा सा घुमा करके लेके आती हूँ, तो निकले हुए हैं हम लोग सब। अब हमारी गाड़ी आ जाएगी तो हम लोग अपनी गाड़ी में निकल जाएंगे। और नानू भी बहुत खुश हो रही है, बहुत उसका एक्साइटमेंट देखो कि बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है नानू का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना ये सब लेके ही जाना पड़ता है बच्चे को। अगर हम थोड़ा ज़्यादा दूर गए तो ये स्ट्रोलर हमको लेके ही जाना पड़ेगा, बिना स्ट्रोलर का हम नहीं जा सकते। ये देखो मेरे नातू को मस्ती कर रहा है। बस में बैठ गए हैं। इधर बस बिल्कुल खाली रहता है फ्रेंड्स, कोई नहीं बैठता इधर बस में, सबका अपना अपना कारपूल होता है। बस इधर में और नानू है और जो उसकी मम्मा है आगे। बस पूरा खाली रहता है फ्रेंड्स, सबके पास कार है, हम बेकार है। बस खाली है फ्रेंड्स। 7 2 City Centre। मार्केट मार्केट है फ्रेंड्स, ये देखो ये सारा मार्केट है। आस्ते और ये खरीदा फ्रेंड्स, सामान लेने में बहुत मुश्किल हो जाता था हम लोगों को, और ये लिया हम लोगों ने करने के लिए। और एक तरफ नानू रोड है, एक तरफ ये तो बहुत प्रॉब्लम हो जाता था। और अब सामान ये मेरे को बहुत दिन से समझना था, बहुत महंगा तो आया है और कोई नहीं, पैसा वसूल हो जाएगा क्योंकि उठा नहीं जाता है ना। इतने हो गए, इतने मेरे से तो उठाया नहीं जाता, सामान ज़्यादा हो जाता है तो बस। ये देखो, हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, राधे राधे। कैसे हैं फ्रेंड्स आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे फ्रेंड्स। मैं भी ठीक हूँ, नातू को लेने जा रही हूँ और बस फ्रेंड्स ठंडा ठंडा हो रहा है, बारिश बहुत हो रही है फ्रेंड्स। और बस ताला लगा करके आई हूँ घर में, नानू को लेने। बारिश हो रही है बहुत तेज, अभी थोड़ी सी रुकी हुई है। तो फ्रेंड बस एक बात बता दूँ, 2-3 साल पहले हम लोग वहाँ गए थे नीम करौली बाबा जी। वहाँ पे एक लड़का मिला था, न्यू कपल ना, न्यू शादी होकर के आए थे। अभी तो उन लोग का ट्विंस बेबी हुआ है, 2 बेटा हुआ है, हिमांशु जबलपुर का। तो वो भी देखो कहता इत्तेफाक, वो हर समय एक बार मिले थे हम लोग ना, वहीं पे घूमने गए थे, जैसे टूरिस्ट प्लेस से मिल जाते। तो वो भी मेरे को बोलता है आंटी याद किया करो। तो हाँ भाई हिमांशु, गॉड ब्लेस यू, खुश रहो। कैसे हो? मैं तो लंदन में हूँ बेटा अभी भी। और तुम्हारे बच्चों का उस दिन फ़ोटो देखा था, बहुत अच्छे लग रहे थे दोनों, लव एंड कुश। वर्षा, निशा, सुमन, सरिता दीदी और नमिका दीदी, आप सबको, गीता दीदी, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग इतना अच्छा से लाइक करते हो, कमेंट्स करते हो, थैंक यू। ये देखो खाना पीना खा करके थोड़ा सा पढ़ाई किया इसने, उसके बाद ये बैठ गई इसको अपना खेलने में। ना किसी को तंग ना करना, ना कुछ करना, अपना बस बैठी रहती है गेम खेलने के लिए। है पुम्पू, है पुम्पू, है पुम्पू। What are you doing? What are you doing? Nothing. Nothing. Tell me. I'm doing a good challenge. Good? Yes, because these are perfect and this is normal. Let's see. Attach. ये देखो पढ़ाई कर ली है पूरा। और नो स्टडी? No study. Why? Because study is para. Okay? Wow. पता नहीं क्या क्या करी रंची। Wow. अच्छा गाना सॉन्ग नानू वन Butter. प्रॉपरली। Butter.
shabby Judy. Look here. हाँ. बादल बड़ा shabby Judy. चप्पल का पानी. चिसो चिसो बादल का वर्षा. Look guys. Wow. Do you like it? Comment purple hearts and pink hearts if it's good and long and special. Do it like pitch cow. Pistol. What? Pistol. No, gun. Gun. Oh. Do. Pitch cow. देखो भाई इसका पिचकाऊं. बस ऐसे ही खेलती रहती है ये अपना. किसी को तंग ना करना. पढ़ने के लिए बोला तो पढ़ लेगी. देखो फ्रेंड्स, संध्या बत्ती हो गया मेरा. अब बस उसकी मोम का भी आने का टाइम हो गया. संध्या बत्ती दे दिया हम लोगों ने. अब बनाती हूँ चाय. नानू को दूध दिया. नानू ने दूध पिया. दूध तो नहीं पिया, हॉट चॉकलेट बना के दिया. ये देखो गिराई दिया. बारिश से इतना बुरा हाल हो रखा है फ्रेंड्स, पूछो मत. इतना ज़्यादा हालत ख़राब हो रखा है बारिश से. और मौसम अच्छा भी लग रहा है ऐसे रजाई रुजी ओढ़ करके सोने में. इंडिया में तो कितनी गर्मी हो रही है. मेरा बाबू बोल रहा था मम्मी उमस हो रहा है बारिश पड़ने के बाद भी. मौसम तो अच्छा हो रहा है इधर, बट बारिश, इतना ज़्यादा बारिश हो रहा है पूछो मत. धड़ाके का मार है बारिश हो रहा है. और अच्छा लग रहा है. और मेरी नातू अभी मस्ती, इसकी तो मस्ती नहीं ख़त्म होती है. इसको खाने के लिए मत बोलो, खेलते रहने के लिए बोलो. 24 घंटा इसको खेलने के लिए दे दो फ्रेंड्स. और बच्चा करेगा भी तो क्या. ये देखो बच्चा को, ये मेरा बच्चा नोटू बच्चा, मेरा बॉम्बो, मेरा बच्चा, मेरा पापा. ये देखो कहाँ चढ़ती है ना. तो इसको गर्मी लगती है फ्रेंड्स. हाँ, सर्दी भी नहीं लगती है इसको, तूफान को. और इसका तो बहुत एक्साइटमेंट हो रहा है. बोल रही है इंडिया जाना है. डेली पापा को फ़ोन करती है. मेरे राजू को फ़ोन करके बोलती है पापा कैसे मेरा वेलकम करोगे. हार्ट शेप के बलून से करोगे, ये चॉकलेट हार्ट शेप की चॉकलेट से करोगे, क्या है. For anniversary. हाँ, एनिवर्सरी. Yes. हुज बर्थडे. Whose? पापा. इस तो टाइप इंग्लिश बोल जी ने बुझ नहीं पाना पड़ा. है Only for Papa, not for me. You तो डन ना बाबा. Your birthday is going. I'm eating a hot chocolate Okay. because Papa. Heart shape chocolate, heart shape cake. ना, वो तो बाबा. I'm eating all it. Oh. Okay. Okay. Ma, I'm having food fight. I pick some cake and throw on. Papa. Fish. Yes, and Shebabu and yours. Oh, I'm so excited. And you do that. ये चाटूंगी मैं. So yummy. Yes. Yes. Okay. तो फ्रेंड्स, थैंक यू. Do you want some momos? निशा, वर्षा, आप लोग को भी थैंक यू. ज्योति दीदी, राखी दीदी, आपको भी थैंक यू. मेरी टीना. Say Papa, I miss you. Say- Papa, and Shebabu and Jyoti Didi Oh, and Ma's mom and please, we miss you. We really miss you. oh, Ma's mom. Bajay Baba, you say Bajay. Bajay. What mom? Ma's mom. सबको मिस कर रही हूँ. ज्योति You दीदी को. miss and mom misses Jyoti Didi and Bajay. ओके. तो फ्रेंड चलो भैया. Nanu and Nanu. ओके फ्रेंड्स, बाय बाय. सबको जिसने भी लाइक किया, कमेंट्स किया. और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो
लाइक करना, कमेंट्स करना और अपने फ्रेंड्स लोग को शेयर करना। और प्लीज़ फ्रेंड्स, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, थैंक यू सो मच। वो देखो मेरे नातू का हार्ट। ओ बाय बाय।